गाइस, आप लोग कैसे हो? आज हम आए हैं डकमका महामई पहाड़ के जंगल में घूमने के लिए। तो आप लोग को छोटा सा नज़ारा दिखाते हैं। महामई पहाड़ कैसे दिखते हैं, कैसा अच्छा है। और हमारे साथ है हमारे मिस्टर शाम मामा जी। देख लीजिए, घर से झूठ बोल के निकलो या फिर कुछ बहाने बना के निकलो, लेकिन अगर आप लोग घूमना चाहते हो तो एक बार जंगल में ज़रूर आया करो, क्योंकि यहाँ का जो व्यू रहता है ना, वो आपको एक बार तो लाइफ में लेना ही चाहिए। आपको मैं छोटा सा दिखाता हूँ केवल। ये देखो, ये देखो, कोई भी नहीं है और मैं और सिर्फ मेरा मामा ही है। ये देखिए, कोई भी नहीं है, बिंदास घूम रहे हैं।